दोस्तों, तो मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाती हूँ। हाँ, मैं अभी बाहर जाऊँगी, टॉफ़ी कैसे मतलब दौरे आएगी कि मैं अकेले घूम जा रही हूँ। टॉफ़ी, चलो हम लोग घूमू जा रहे हैं। मारना कलाई बारू दे। तुम कहाँ से आ गए रे? हाँ, घूमू जाने के लिए? हाँ, घूमी जाई टॉफ़ी।